Bismillahirrahmanirrahim. This is Umair Abid. Today I am going to record lecture number 2 for the students of BS Physics 4th semester of Government Degree College, Havelian. In my previous video, I talk about basic introduction of photoelectric effect. What is the main backdrop of photoelectric effect? What are the parameters of photoelectric effect? And Einstein explanation about photoelectric effect, and what is the nature of light according to photoelectric effect, that is particle nature. Now today I'm going to talk about nature of light from Young double slit experiment. This topic is very important because this topic is also part of our subject optics. So it's very imperative for the students of BS Physics 4th semester. Now let's start the topic nature of light from Young double slit experiment. Actually, in 1801, Thomas Young performed a very important experiment from which we came to know that light is nature wave. Light nature is wave. In other words, we can say that light is made with wave. Uh, this experiment is also called double slit experiment. Actually, the result of this experiment show that nature of light, that is wave. Now let's talk about the construction of this experiment. चले मैं आप इसके इस एक्सपेरिमेंट के रिज़ल्ट और इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करता हूँ. Actually, in this experiment, we have a light source that is monochromatic source. We have a source that is monochromatic source. Monochromatic source उस सोर्स को कहते हैं कि जिसमें एक ही फ्रीक्वेंसी और एक ही वेवलेंथ की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकले. किसको कहते हैं कि जिसमें हमारे पास एक ही फ्रीक्वेंसी और एक ही वेवलेंथ की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकली. और अब यहाँ पर हमारे पास दो स्लिट्स हैं. एक स्लिट ये है और दूसरी स्लिट हमारे पास ये है. और इन दोनों स्लिट्स की जो विड्थ है वो लाइट की वेवलेंथ के इक्वल होती है. जो लाइट हम यूज़ करते हैं, जो यहाँ पर हमने मोनोक्रोमेटिक लाइट यूज़ की हुई है. और यहाँ पर हमारे पास एक स्क्रीन है. एक्चुअली इस स्क्रीन के ऊपर हमारे रिज़ल्ट मिलते हैं. इस स्क्रीन के ऊपर हमें रिज़ल्ट मिलते हैं. सो व्हेन वी ऑन द सोर्स लाइट, जब हम ये सोर्स लाइट ऑन करते हैं, मीन्स कि जब ये सोर्स लाइट हम ऑन करेंगे तो ये सोर्स लाइट इन दोनों स्लिट में से पास करके इस स्क्रीन के ऊपर स्पिल्ट होगी, तो हमें इस तरह का कुछ पैटर्न मिलेगा. Means when we on the source light that splits on these two sources and pass through these slits and splits on the screen, then we found out that kind of pattern. मैं इसको थोड़ा सा सिंपल वर्ड में इंटरप्रेट करने की कोशिश करता हूँ. मीन्स के स्क्रीन के ऊपर, मीन्स स्क्रीन के किसी हिस्से पर डार्क लाइट थी, जिस तरह ये डार्क लाइट थी, और किसी हिस्से पर ब्लैक कलर की लाइट थी. और इस पैटर्न को हम इंटरफेरेंस पैटर्न कहते हैं या हम इंटरफेरेंस फ्रिंजेस कहते हैं. तो बेसिकली हमने इस रिज़ल्ट को एक्सप्लेन किस तरह किया. हमने इस रिज़ल्ट को वेव मान के एक्सप्लेन किया, क्योंकि हम जानते हैं वेव्स जब आपस में इंटरफेरेंस करती हैं
तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की वजह से इनका एम्पलीट्यूड इंक्रीज़ हो जाता है और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की वजह से इनका एम्पलीट्यूड डिक्रीज़ हो जाता है या वैनिश हो जाता है, आलमोस्ट ख़त्म हो जाता है। एक्चुअली ये जो आपको डार्क लाइट वाले पॉइंट्स नज़र आ रहे हैं, ये वो पॉइंट्स हैं, मींस कि यहाँ से निकलने वाली लाइट और यहाँ से निकलने वाली लाइट ने कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की। कौन सी? कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की। इसीलिए ये आपको रोशन नज़र आ रहे हैं। ये रेड कलर की जो लाइट है, इसलिए ये आपको डार्क लाइट रेड कलर में नज़र आ रही है। और ये जो ब्लैक वाले पॉइंट्स हैं, जिस तरह ये ब्लैक वाला पॉइंट, ये ब्लैक वाला पॉइंट, ये ब्लैक वाला पॉइंट, ये ब्लैक वाला पॉइंट, यहाँ से निकलने वाली लाइट और यहाँ से निकलने वाली लाइट ने डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस परफॉर्म की है। तो यहाँ पर डार्क लाइट वाले जितने भी पॉइंट्स हैं, ये जो डार्क लाइट्स वाले जितने भी पॉइंट्स हैं, इन्होंने कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस परफॉर्म की हुई है। और जो ये ब्लैक वाले पॉइंट्स हैं, जैसे ये इन्होंने डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस परफॉर्म की हुई है। तो बेसिकली इस रिज़ल्ट के एक्सपेरिमेंट से हमें ये पता चला कि लाइट इज़ वेव। मींस के यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से हमें ये पता चला कि लाइट की जो नेचर है वो वेव नेचर है, क्योंकि वेव ही की वजह से कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो सकती है। गॉट इट? सो दिस experiment, young double slit experiment, show that nature of light is wave. Nature of light is wave. So उसके बाद in 1905 Einstein gave a successful experiment on photoelectric effect. Means in 1905 में बहुत ही फेमस एक्सपेरिमेंट किया गया जिसे हम फ़ोटो इलेक्ट्रिक इफ़ेक्ट कहते हैं, जिसके बारे में मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बहुत डिटेल में बात की थी। उस इफ़ेक्ट को आइंस्टाइन ने लाइट की नेचर को पार्टिकल मान के एक्सप्लेन किया था और यंग डबल स्लिट ने लाइट की नेचर को वेव मान के एक्सप्लेन किया और आइंस्टाइन ने लाइट की नेचर को पार्टिकल मान के एक्सप्लेन किया था। एक्चुअली आइंस्टाइन ने ज़ूम किया था कि अगर आपके पास लाइट हो और उसकी फ्रीक्वेंसी एफ़ हो तो वो लाइट बहुत सारे पार्टिकल से मिलकर बनी हुई होती है और उन पार्टिकल्स को हम फोटॉन्स कहते हैं। अगर हमारे पास कोई लाइट हो और उसकी फ्रीक्वेंसी एफ़ हो तो उसकी जो एनर्जी है वो किसके बराबर होगी? उसकी एनर्जी वो E इज़ इक्वल टू एच एफ़ के बराबर होगी। Inshallah, in next video I will talk about most briefly this equation E is equal to hf, and talk about I will talk about basic most briefly Compton effect and what is the nature of light according to Compton effect and photoelectric effect. So that's this is all about young double slit experiment, nature of light from young double slit experiment, that is wave. Thank you so much.